जज में आपका स्वागत है। आज हमारी वर्कशॉप में आ चुकी है 2015 मॉडल एक्टिवा 3G रिस्टोर होने के लिए। गाड़ी बहुत लंबे टाइम से खड़ी हुई है और इस पे देख सकते हो आप कितनी ज्यादा धूल मिट्टी जम चुकी है। गाड़ी को हमने अपनी वर्कशॉप में ले रहे थे तो गाड़ी को लिए हमने अपनी वर्कशॉप में उसके सारे पार्ट्स को एक एक करके डिसमेंटल करना शुरू कर दिया।